Call 198. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल टेक मंजिल। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं करने वाला हूं अनबॉक्सिंग और रिव्यू नॉइस की ब्रांड न्यू स्मार्ट वॉच राउंड डायल डिस्प्ले वाली नॉइस फिट कोर 2 बज। और जैसा आप जानते हैं नॉइस ने अपनी एक स्मार्ट वॉच लॉन्च की थी अंडर 2000 रुपीज के प्राइस में नॉइस फिट कोर 2, जो कि दोस्तों नॉइस की काफी ज्यादा ट्रेंड सेटिंग स्मार्ट वॉच थी। उसी स्मार्ट वॉच में नॉइस ने डाल दिया ब्लूटूथ कॉलिंग और लॉन्च कर दिए नॉइस फिट कोर 2 बज के नाम से। और सबसे अच्छी बात यह दोस्तों कि मैंने इसको फ्लिपकार्ट बिग बिलियन डे सेल की टाइम पे ऑर्डर किया 2000 रुपीज के प्राइस पे, यानी कि दोस्तों 1999 रुपीज के प्राइस पे आपको मिल रही थी। और नीचे मैंने इसका बेस्ट बाइंग लिंक दिया हुआ है जहां से आप जाके इसको बेस्ट प्राइस पे बाय कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों हर बार की तरह मैं आपको इसका डिटेल रिव्यू दिखाऊंगा, चाहे वो इसकी बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन हो, वॉच यूआई हो, ऐप इंटरफेस हो, या फिर दोस्तों एंड में इसके हेल्थ सेंसर्स की एक्यूरेसी क्यों ना हो, उसको मैं कंपेयर करके दिखाऊंगा एक प्रोफेशनल ऑक्सीमीटर के साथ। और जैसा आप देख सकते हैं मैं स्मार्ट वॉच को काफी दिनों से यूज करो और काफी अच्छी बिल्ड क्वालिटी में स्मार्ट वॉच आती है, जिसका रिव्यू मैं आगे आपको वीडियो में दिखा दूंगा। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक टेक मंजिल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों आप देख ही सकते हैं मेरा गला खराब है, फिर भी मैं आपके लिए ये वीडियो लाया हूं। और यूट्यूब पे मुझे कहीं पे भी स्मार्ट वॉच का रिव्यू नहीं दिखा और मैंने अपने चैनल पे सबसे पहले आपके लिए इसका रिव्यू बनाने की इंपॉर्टेंस समझी, क्योंकि बहुत ज्यादा डिमांड आ रही थी। तो दोस्तों अगर आप हमारी मेहनत को पसंद करते हैं और आपके लिए मैं डेली हार्ड वर्क करके एक वीडियो लाता हूं, तो आपके एक लाइक करने से हमें काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है। और सब्सक्राइब बटन को भी जरूर प्रेस करिए, क्योंकि हम ये चैनल आपके लिए चलाते हैं और आपके लिए डेली लेटेस्ट प्रोडक्ट्स की वीडियो सबसे पहले यूट्यूब पे ले आते हैं। तो आशा है दोस्तों आपने इस वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया होगा, उसके लिए थैंक यू। और अब जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर बॉक्स के कुछ फीचर्स की बात करें तो जैसा आप देख सकते हैं इसमें आपको 1.28 इंचेस का TFT टच स्क्रीन डिस्प्ले मिल जाता है, ब्लूटूथ कॉलिंग, 24/7 हार्ट रेट मॉनिटर, ब्लड ऑक्सीजन मॉनिटर, म्यूजिक कंट्रोल और मल्टीपल स्पोर्ट्स मोड के ऑप्शन। और इसमें आपको इनबिल्ट गेम्स भी मिल जाती है, क्योंकि मैं स्मार्ट वॉच को काफी दिनों से टेस्ट कर रहा हूं और आगे आपको डिटेल में अब इसका वॉच यूआई में सारे फीचर्स दिखा दूंगा। तो अब जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं क्या क्या है इसके बॉक्स के कंटेंट्स। तो जैसा आप इधर देख सकते हैं टॉप पे हमारे वही स्टिकर्स और मैनुअल्स वगैरह आ जाती है, और यहाँ पे आ जाती है दोस्तों हमारी मेन स्मार्ट वॉच। इसकी बिल्ड क्वालिटी काफी ज्यादा डिसेंट लग रही है। इसको बॉक्स से बाहर निकाल देते हैं और यहाँ पे दोस्तों हमें एक इसकी मैनुअल मिल जाती है, जिसकी अभी आपको कोई जरूरत नहीं है। और बॉक्स के अंदर यहाँ पे आपको एक चार्जिंग केबल भी मिल जाती है, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफी ज्यादा डिसेंट है और आपको चार्जिंग करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। दोस्तों जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे आगे हमारी मेन स्मार्ट वॉच, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफी ज्यादा डिसेंट लग रही है। जैसा आप देख सकते हैं इसका साइड में आपको कंप्लीट मेटल फ्रेम मिल जाता है। फ्रंट पे अगर डिस्प्ले की बात करें तो काफी अच्छी लुक आ रही है, काफी मिनिमल बेजल्स लग रहे हैं। और यहाँ पे आपको एक सराउंडिंग प्रोटेक्शन भी मिल जाती है, जिससे डिस्प्ले काफी ज्यादा ड्यूरेबल रहता है। और दोनों साइड पे आपको 2 बटन्स मिल जाते हैं, जिसका डिटेल पर्पस आगे वीडियो में बताऊंगा। और इस बार दोस्तों स्ट्रैप्स थोड़े मोटे लग रहे हैं और ऑब्वियसली दोस्तों मटेरियल भी थोड़ा हार्ड लग रहा है, लेकिन दोस्तों आप इसको इजीली रात को पहन के सो सकते हैं और रैशेस वगैरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी। और आप इजीली इसको चेंज भी कर सकते हैं अपने कंफर्ट के हिसाब से, आप डिफरेंट स्टाइल के स्ट्रैप्स भी लगा सकते हैं। बैकग्राउंड में आपको नॉइस की ब्रांडिंग दिख जाएगी, इधर आपको सेंसर्स दिख जाएंगे और साथ ही साथ मैग्नेटिक चार्जिंग पोर्ट दिख जाएगा। और बैक साइड कंप्लीट पॉलीकार्बोनेट की बनी है, यहाँ पे आपको माइक और स्पीकर्स भी मिल जाएंगे, क्योंकि ब्लूटूथ कॉलिंग स्मार्ट वॉच है, जैसा मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में बता दिया था। तो बिल्ड क्वालिटी के मामले में मैं इसको ओके ओके कहूंगा। अब जल्दी से इसको बूट करते हैं और देखते हैं कैसा है इसका वॉच का यूआई। तो जैसा आप देख सकते हैं मैंने अपनी स्मार्ट वॉच को बूट कर लिया और यहाँ पे ऐप से पेयर करने के लिए कह रहे हैं, तो जल्दी से इसको पेयर करते हैं और डिटेल में आपको वॉच यूआई दिखा देते हैं। तो दोस्तों ऐप से पेयर करने के लिए आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करनी है द फिट ऐप, और यहाँ पे आपको नॉइस कोर 2 बज दिख जाएगी। आपको सिंपली अपने डिवाइस के ब्लूटूथ और लोकेशन को ऑन करना है और विद इन सेकंड्स यहाँ पे कनेक्टिविटी दिख जाएगी आपको। जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्सेप्ट करने की ऑप्शन आ गई और यहाँ पे हमने सिंपली बाइंडिंग कर ली है। तो काफी इजी प्रोसेस था इसको कनेक्ट करने का। आप जल्दी से स्मार्ट वॉच के यूआई को देख लेते हैं। द फिट ऐप का इंटरफेस तो मैं कई बार आपको दिखा चुका हूं और वीडियो के एंड में भी आपको ब्रीफ ओवरव्यू दे दूंगा। दोस्तों जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे आ गई हमारी मेन स्मार्ट वॉच। और डिस्प्ले की क्वालिटी की बात करूं तो 1.28 इंचेस का डिस्प्ले काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे बॉर्डर आपका लगा हुआ है। अगर इसके बेसिक हाइलाइट्स की तो जैसे नीचे स्वाइप करते हैं यहाँ पे मैं आपको ब्राइटनेस दिखा देता हूं, जो कि बिल्कुल मैंने मिनिमम रखी हुई है। और 500 निट्स ब्राइटनेस मिलने की वजह से आउटडोर्स में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अभी मेरा काम इंडोर्स में कम ब्राइटनेस में भी चल जाता है, तो मैं इतनी ही रहने देता हूं। और अब आगे अगर बात करें वॉच यूआई की, तो जैसे हम लेफ्ट स्वाइप करते हैं यहाँ पे सबसे पहले आपको एक्टिविटी रिकॉर्ड दिख जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्लीप डेटा मिल जाएगा, हार्ट रेट मॉनिटर, SpO2 मॉनिटर और एंड में आपको वेदर अपडेट दिख जाएगी। और अगर बात करें नीचे स्वाइप करते क्या मिलता है, तो वो मैंने आपको दिखा दिया। यहाँ पे आपको बेसिक शॉर्टकट्स अलॉन्ग विद सेटिंग्स और डेट वगैरह दिख जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे अगर आप ऊपर जाते हैं तो यहाँ पे आपको मैसेज नोटिफिकेशंस दिख जाएगी, जिससे आप अपनी नोटिफिकेशंस वगैरह को इजीली चेकआउट कर पाएंगे। और राइट स्वाइप करते ही इधर आपको बेसिक मेन्यू दिख जाएगा, जिसके बारे में हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमें दिख जाता है नॉइज हेल्थ का फीचर, जहाँ पे आप बेसिक सेंसर्स का डेटा देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको वर्कआउट मोड्स दिख जाएंगे, जिसमें आपको मल्टीपल स्पोर्ट्स मोड दिख जाते हैं, जो कि सफिशिएंट है एक नॉर्मल इंसान के लिए। और आगे आपको दिख जाएगा स्पोर्ट्स रिकॉर्ड, नॉइस बस का फीचर, जहां पे आपको बेसिक फीचर्स दिख जाएंगे कॉलिंग के, जैसे कि रीसेंट कॉल नंबर्स को आप कॉल कर सकते हैं। डायल पैड दिख जाएगा, कॉन्टैक्ट सिंक कर सकते हैं आपके थ्रू। और डायल पैड पे जाके मैं जल्दी से आपको इसके स्पीकर्स की भी क्वालिटी दिखा देता हूँ।
तो जैसा आपने देखा ये थी इसकी लाइव स्पीकर्स की क्वालिटी। मुझे इसकी स्पीकर्स की क्वालिटी डिसेंट लगी है क्योंकि अंडर 2000 में आ रही है स्मार्ट वॉच। और अगर बात करें इसके माइक की क्वालिटी की तो वो भी मैंने एक्सपीरियंस किया, काफी ज्यादा डिसेंट है। आगे अगर बात करें तो क्या मिल जाता है, यहाँ पे आपको एआई वॉइस असिस्टेंट दिख जाता है जिसका मैंने लाइव डेमो आपको इंट्रो में दिखा दिया था। उसके बाद आपको गेम्स मिल जाएंगी इनबिल्ट जिससे आप टाइम पास वगैरह कर सकते हैं। म्यूजिक मोड दिख जाएगा जिससे आप गाने वगैरह चला सकते हैं स्मार्ट वॉच में। मैसेज, वेदर, क्लॉक, फ्लैशलाइट, ऐसे कई सारे बेसिक फीचर्स मिल जाएंगे। और एंड में आ जाती है हमारी सेटिंग्स। तो सेटिंग्स में दोस्तों डायल रिप्लेस यानी कि वॉच फेसेस को आप चेंज कर सकते हैं अपने कंडीशन के हिसाब से जो आपको पसंद आए। और उसके बाद दोस्तों आगे सेटिंग्स में आपको स्क्रीन टाइम आउट मोड मिल जाएगा जिससे आप टाइम इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। डीएनडी मोड, रेस टू वे मिल जाता है, साथ ही साथ आप इंटेंसिटी बढ़ा सकते हैं वाइब्रेशन वगैरह की। और एंड में आपको ब्राइटनेस एडजस्ट करने की भी ऑप्शन मिल जाती है। सिस्टम सेटिंग्स में ऑब्वियसली आपको पावर ऑफ, रीस्टार्ट और रीसेट की ऑप्शन मिल जाती है। और एंड में आपको अबाउट वॉच की ऑप्शन दिख जाएगी। तो मेरे हिसाब से दोस्तों ओवरऑल वॉच का यूआई डिसेंट कहूंगा। ऑल्दो दोस्तों राउंड डायल डिस्प्ले में आपको लिस्ट मेन्यू देखने में थोड़ी बहुत दिक्कत आ सकती है, लेकिन मेरे हिसाब से अंडर 2000 रुपीज में आने वाली स्मार्ट वॉचेस में वन ऑफ द बेस्ट डिस्प्ले और बेस्ट बिल्ड क्वालिटी है। तो दोस्तों अब देख लेते हैं कैसे इसके हेल्थ सेंसर्स की एक्यूरेसी प्रोफेशनल ऑक्सीमीटर के साथ कंपेयर करके। अगर बात करें हार्ट रेट मॉनिटर की तो जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे जो रीडिंग है वो +-2 का ही डिफरेंस आपको दिख रहा है। और काफी अमेजिंग एक्यूरेसी है स्मार्ट वॉच की अगर हार्ट रेट मॉनिटर को कंसिडर करें तो। अगर बात करें SpO2 मॉनिटर की तो यहाँ पे आपको +-1 का डिफरेंस दिख जाएगा जो कि अंडर 2000 रुपीज में आने के हिसाब से काफी डिसेंट एरर है। और लेकिन फिर भी दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आपको हमेशा प्रोफेशनल ग्रेड डिवाइसेस का यूज करना चाहिए अपने हेल्थ को मॉनिटर करने के लिए, तो आप इजीली इनको बाय कर सकते हैं। तो अगर बात करें स्टेप्स कैलकुलेटर की जिसको आप सबसे ज्यादा यूज करने वाले हैं, तो मैंने इसको पहन के अराउंड 100 स्टेप्स चले तो इसने कैलकुलेट किया 109 स्टेप्स। तो ये थोड़े ज्यादा स्टेप्स आपको दिखाएगा लेकिन बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है और अंडर 2000 के हिसाब से डिसेंट कहूंगा मैं। तो फाइनली अगर बात करें ऐप रिव्यू की तो जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में दाफिट ऐप से कनेक्ट करके दिखाया था, तो दाफिट ऐप का रिव्यू मैं बहुत बार कर चुका हूं अपने चैनल पे। काफी बेसिक ऐप है, आपको मेन पेज पे सारे हेल्थ सेंसर्स का डेटा दिख जाएगा। स्मार्ट वॉच के बेसिक फीचर्स को आप यहाँ से हैंडल कर सकते हैं, नोटिफिकेशंस वगैरह ऑन कर सकते हैं। और वॉच फेसेस भी काफी सारी ऑप्शंस आपको मिल जाएगी मोर वॉच फेसेस पे जाके, और कस्टमाइज वॉच फेसेस भी आप इजीली लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप फेवरेट कॉन्टैक्ट को सिंक कर सकते हैं क्योंकि कॉलिंग स्मार्ट वॉच है। और एंड में आपको अदर सेटिंग्स में काफी सारे बेसिक फीचर्स मिल जाएंगे जो आप इजीली कस्टमाइज कर सकते हैं। एंड में दोस्तों आपको गूगल फिट ऐप से कनेक्ट करने की ऑप्शन दिख जाएगी और प्रोफाइल की ऑप्शन दिख जाएगी। तो ओवरऑल दाफिट ऐप को आपको लॉग इन करने की भी जरूरत नहीं पड़ती, तो काफी डिसेंट ऐप है, आप काफी आराम से इसको यूज कर पाएंगे। तो दोस्तों फाइनली अब अगर बात करें कंक्लूजन की कैसी लगी मुझे नॉइस फिट कोर 2 बज, तो मेरे हिसाब से दोस्तों नॉइस फिट कोर 2 से बेटर ऑप्शन ये रहेगी क्योंकि इसमें आपको ब्लूटूथ कॉलिंग की भी ऑप्शन मिल जाती है, साथ ही साथ मेटालिक फ्रेम और डिसेंट बिल्ड क्वालिटी मिल जाती है। आप इजीली इसके स्ट्रैप्स को रिप्लेस कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है दोस्तों राउंड डायल लवर्स के लिए काफी अच्छी स्मार्ट वॉच हो सकती है। इसमें आपको एआई वॉइस असिस्टेंट, बिल्ट इन गेम्स जैसे सारे फीचर्स मिल जाते हैं। और अगर आप एक स्मार्ट वॉच देख रहे थे अंडर 2000 रुपीज के प्राइस पे जिसमें आपको ब्लूटूथ कॉलिंग भी मिल जाए और राउंड डायल डिस्प्ले में मिल जाए, तो नीचे दिए हुए लिंक पे जाके आप इजीली इसको बाय कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों कई बार इसका प्राइस 5000 और 6000 भी दिख जाता है फ्लिपकार्ट पे, तो गलती से भी इस प्राइस पे जाके मत बाय कर लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में बेस्ट बाइंग लिंक दिया हुआ है, वहां पे जाके आप देख सकते हैं कि कब इसका प्राइस डिसेंट बजट में आ जाता है। और मैंने आपको बता दिया कि मैंने इसको 2000 रुपीज के प्राइस पे बाय किया और ये काफी अच्छी ऑप्शन है इस बजट में। तो आशा है दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो जरूर इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कौन सा पार्ट फेवरेट था इस वीडियो का। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर आपने टेक मंजिल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो। थैंक यू दोस्तों।